ये रोड रोलर और ये इम्पैक्ट रोलर देखने में भले ही एक जैसे हों, लेकिन इन दोनों का काम इतना अलग है कि अगर तुमने रोड रोलर की जगह इम्पैक्ट रोलर और इम्पैक्ट रोलर की जगह रोड रोलर चला दिया तो पूरे काम का विनाश हो जाएगा। दरअसल रोड रोलर का काम होता है रोड की अपर सरफेस को स्मूथ और बराबर बनाना। इसका गोल ड्रम रोड को प्यार से दबाकर सीधा करता है ताकि बाद में ये काला लिक्विड अच्छे से चिपक कर एकदम पत्थर हो जाए। लेकिन इम्पैक्ट रोलर का नेचर थोड़ा अग्रेसिव होता है। इसमें लगा हेक्सागोनल ड्रम जमीन को सिर्फ ऊपर से नहीं बल्कि अंदर तक बार बार झटके देता है। ये डीप कंपैक्शन के लिए होता है ताकि जमीन खोखली ना रहे।